गुड मॉर्निंग, की हैं तो सारे लेट्स कुछ करात मत है ना। सो की हैं तो सारे पेपर की तैयारी कर ले हो? कीता कि नहीं? किसी ने कीता ही होना ऑब्वियस आ। चलो आप फटाफट ना थानू कुछ माइंड फ्रेश करा दवा, ठीक है? ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾ ਦਵਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਓਬੀਅਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੇਪਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਉਣ ਵਾਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਸੋ ਫਸਟ ਚੈਪਟਰ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਹੜਾ ਸੀਗਾ, ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਆਫ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ। ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ, ਕਿਨਸ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ? ਕੇਨਸ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਕੇਨਸ ਸਕੂਲ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਬੁੱਕ ਲਿਖੀ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਬੁੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖੀ ਸੀ, ਐਂਡ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਕਦੋਂ ਮਿਲੀ ਸੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ। ਸੋ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜਦੋਂ ਕਿ ਨਾ 1929 ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਗ੍ਰੇਟ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਆਇਆ ਸੀ ਵਰਲਡ ਵਿੱਚ, ਉਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬੁੱਕ ਲਿਖੀ 1936 ਵਿੱਚ ਕੇਨਸ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਕੇਨਸ ਨੇ ਇੱਕ ਬੁੱਕ ਲਿਖੀ ਸੀ ਜਿਸ ਬੁੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਸੀ ਆਪਣਾ? ਬੁੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀਗਾ ਦ ਸਕੂਲ ਆਫ, ਯਾਰ ਬੁੱਕਸ ਦਾ ਨਾਮ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਜਸਟ ਵੇਟ। ਕੇਨਸ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬੁੱਕ ਲਿਖੀ ਸੀ, ਕਿਹੜੀ ਬੁੱਕ ਲਿਖੀ ਸੀ ਯਾਰ? ਥਿਊਰੀ, ਜਨਰਲ ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਇਕਨੋਮਿਕਸ, ਨੋ ਵੇਟ ਵੇਟ ਵੇਟ, ਗ੍ਰੇਟ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਆਈ ਥਿੰਕ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਰ ਬੁੱਕ 'ਤੇ ਲਿਮਿਟਡ ਨੌਲੇਜ ਹੀ ਆ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕੇਨਸ ਨੇ ਬੁੱਕ ਲਿਖੀ ਸੀ ਜਨਰਲ ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਪ੍ਰਾਈਸ, ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਆ। ਵਾਹ ਕਿਆ ਸੀਨ ਹੈ, ਸਹੀ ਹੈ। ਲੈਟਸ ਛੱਡੋ, ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਐਮ ਸੀ ਕਿਊਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਇਹਦੇ ਸੋਲਵ, ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਊਗਾ, ਹੈ ਨਾ? ਸਾਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਰਨਾ। ਦੇਖੋ ਫਸਟ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ ਹੈ ਨਾ, ਹੂ ਸਰ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਪਹਿਲੇ ਆਪ, ਯੈਸ ਆਈ ਨੋ, ਛੱਡੋ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ, ਇੰਨਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਜਸਟ ਮੈਂ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗਾ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਰਾ ਦਵਾਂ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਓਬਵੀਅਸ ਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਫਸਟ ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਕੀ ਆ? ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਇਨਕਲੂਡ ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ, ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇਨਕਮ, ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਮਨੀ, ਆਲ ਆਫ ਦੀਸ ਤੁਹਾਡਾ ਆਨਸਰ ਆਉਣਾ ਹੈ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਐਵਰੀਵਨ। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਦੇਖੋ, ਗ੍ਰੇਟ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਆਪਣਾ ਕਦੋਂ ਆਇਆ ਸੀਗਾ? ਇਨ 1929 ਵਿੱਚ, ਓਕੇ? ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਗਰੀਗੇਟ ਡਿਮਾਂਡ, ਐਗਰੀ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਅਰਨ ਬਾਈ ਕੰਪਨੀ, ਪਰਫੈਕਟ ਇਲਾਸਟਿਕ ਸਪਲਾਈ, ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਐਕਸੈਸ ਡਿਮਾਂਡ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇਹ ਦੇਖੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਐਗਰੀਗੇਟ ਡਿਮਾਂਡ ਸਾਡਾ ਕੀ ਸੀਗਾ? ਕੇਨਸੀਅਨ ਸਕੂਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਐਗਰੀਗੇਟ ਡਿਮਾਂਡ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਅਰਨ ਬਾਈ ਕੰਪਨੀ, ਪਰਫੈਕਟ ਇਲਾਸਟਿਕ ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਐਕਸੈਸ ਡਿਮਾਂਡ ਐਂਡ ਗੁਡਸ। ਦੇਖੋ ਦੈਟਸ ਆਨਸਰ ਇਜ਼ ਫਸਟ ਦਾ ਡੀ ਆਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ, ਯਾ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਦ ਆਨਸਰ ਇਜ਼ ਫਸਟ ਦਾ, ਦੇਖੋ ਫਸਟ ਦਾ ਆਉਣਾ ਡੀ, ਸੈਕਿੰਡ ਏ, ਥਰਡ ਬੀ ਐਂਡ ਸੀ, ਓਕੇ? ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ ਦਿਸ, ਐਗਰੀਗੇਟ ਡਿਮਾਂਡ ਇਜ਼ ਅ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਵੇਰੀਏਬਲ, ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਅਰਨ ਬਾਏ ਕੰਪਨੀ ਇਜ਼ ਅ ਮਾਈਕਰੋ ਵੇਰੀਏਬਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦਾ ਆ ਸੈਕਿੰਡ ਆਪਣਾ ਸੀਗਾ ਪਰਫੈਕਟ ਇਲਾਸਟੀ ਆਫ ਸਪਲਾਈ, ਪਰਫੈਕਟ ਇਲਾਸਟੀ ਆਫ ਸਪਲਾਈ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਇਟਸ ਅ ਕਲਾਸੀਕਲ ਸਕੂਲ, ਐਂਡ ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਐਕਸੈਸ ਡਿਮਾਂਡ ਐਂਡ ਡੈਫੀਸ਼ੀਟ ਡਿਮਾਂਡ ਇਜ਼ ਅ ਕੇਨਸੀਅਨ ਸਕੂਲ, ਠੀਕ ਹੈ? ਮੇ ਬੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਵੀਡੀਓ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਨੈਟਵਰਕ ਇਸ਼ੂ ਵੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ, ਗੁੱਡਸ ਪਰਚੇਸ ਫਰੋਮ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਪਰਪਸ ਆਰ ਫਾਈਨਲ ਗੁੱਡਸ, ਠੀਕ ਹੈ? ਗੁੱਡਸ ਪਰਚੇਸ ਦੇਖੋ, ਫੋਰ ਸੈਟਿਸਫੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਵਾਂਟਸ, ਸੈਟਿਸਫੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਵਾਂਟ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਕਦੋਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਵੀ, ਦੇਖੋ ਫਾਈਨਲ ਗੁੱਡਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਹਮੇਸ਼ਾ, ਫਾਈਨਲ ਗੁੱਡਸ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਤਬਦੀਲੀ ਨਾ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਕੋਈ ਚੇਂਜਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਫਾਈਨਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਗੁੱਡਸ ਨੂੰ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ? ਸੋ ਫੋਰ ਸੈਟਿਸਫੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਵਾਂਟਸ, ਇਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫਾਈਨਲ ਗੁੱਡਸ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਫੋਰ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਇਨ ਫਰਮ, ਇਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫਾਈਨਲ ਗੁੱਡਸ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਸੋ ਏ ਔਰ ਬੀ ਦੋਨੋਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ, ਹੈਂ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਫਿਫਥ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਚ ਦਾ ਕਾਲਮ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਮੋਨਿਟਰੀ ਫਲੋ ਕਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ, ਰੀਅਲ ਫਲੋ ਕਿਹੜਾ ਆ, ਟ੍ਰੇਡ ਫਲੋ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕੈਪੀਟਲ ਫਲੋ ਕਿਹੜਾ ਹੈ। ਮੋਨਿਟਰੀ ਫਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਮਨੀ ਦਾ ਫਲੋ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਨਾ? ਮੋਨਿਟਰੀ ਫਲੋ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮਨੀ ਦਾ ਫਲੋ, ਮਨੀ ਦਾ ਫਲੋ ਹੋਵੇ, ਐਂਡ ਰੀਅਲ ਫਲੋ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੱਡਸ ਗੁੱਡਸ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਓਕੇ? ਸੋ ਦੇਖੋ, ਮੋਨਿਟਰੀ ਫਲੋ ਕੰਜ਼ਮਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਗਲਤ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਰੀਅਲ ਫਲੋ, ਨੋ, ਮੋਨਿਟਰੀ ਫਲੋ ਇਜ਼ ਅ ਕੰਜ਼ਮਪਸ਼ਨ ਐਕਸਪੈਂਡੀਚਰ। ਹਾਂ, ਮੋਨਿਟਰੀ ਫਲੋ ਆਪਣਾ ਕੀ ਸੀਗਾ, ਕੰਜ਼ਮਪਸ਼ਨ ਔਰ ਐਕਸਪੈਂਡੀਚਰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਆਪਣਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੰਜ਼ਮਪਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪੈਸਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸ 'ਚੋਂ, ਸੋ ਇਟਸ ਅ ਮਨੀ ਫਲੋ ਇਜ਼ ਅ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ, ਓਕੇ? ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ, ਇਫ ਦ ਇਕਨੋਮਿਕ ਵੈਲਿਊ ਇਨਕਮ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਆ ਸਾਡੀ ਫੈਕਟਰ, ਨੈਟ ਫੈਕਟਰ ਇਨਕਮ ਅਬਰੋਡ ਤੋਂ 200 ਕਰੋੜ ਆ,
एंड वैल्यू ऑफ फैक्टर इनकम अब्रॉड इज 40 करोड़। ठीक है, चूज द करेक्ट ऑप्शन इज द फैक्टर इनकम। ओके, सो साडा जिहड़ा वैल्यू ऑफ फैक्टर इनकम अब्रॉड 40 करोड़ एंड नैट फैक्टर इनकम है 200 करोड़। ठीक है, चूज द फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड, दोनों प्लस कर लोगे तो फैक्टर इनकम आ जाना है। ओके, सो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है सेवंथ क्वेश्चन, द रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट करेक्टली एंड फाइंड द रियल आंसर। ठीक है, सो देखो की है, इंटरमीडिएट गुड्स आर ड्राइव डिमांड्स। ठीक है, इट्स बोथ करेक्ट आ, सो फाइनल गुड्स आर डायरेक्ट डिमांड। याद रखियो इंटरमीडिएट जो गुड्स होंगे हैव ड्राइव डिमांड होंगे एंड जो फाइनल गुड्स होंगे डायरेक्ट डिमांड होंगे। ओके, सो एट्थ क्वेश्चन की है, विच ऑफ द फॉलोइंग प्रेजेंट मनी फ्लो। इन्हों में देखो मनी फ्लो कि होंगे, थोड़ा पता मनी फ्लो उदो ही होगा जो मोनिटरी प्रवाह हो। सो देखो फर्स्ट विच भी नहीं आना है क्योंकि फर्स्ट विच होंगे देखो फाइनैशियल पेमेंट आ फैक्टर पेमेंट फैक्टर सर्विसेज, इट्स अ मोनिटरी फ्लो। सी ऑप्शन इज राइट बिकॉज देखो ये होंगे फैक्टर पेमेंट हो रहा है हाउस होल्ड में, फैक्टर कंजम्पशन हो रहा है, ये सिर्फ सिर्फ अपना फैक्टर पेमेंट सेगा, ये तो मोनिटरी फ्लो है पर फैक्टर सर्विसेज अपना मोनिटरी फ्लो नहीं सी। सेम से बी केस विच की सिगा गुड्स एंड सर्विसेज अपना की है फैक्टर जी मनी फ्लो नहीं है। ओके, उस बाद सी विच ये देखो फैक्टर पेमेंट भी अपना मोनिटरी फ्लो आ एंड जरा लास्ट वाला है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ये भी अपना मोनिटरी फ्लो आ, बट डी ऑप्शन विच भी गुड्स एंड सर्विसेज आ, सो एक अपना मोनिटरी फ्लो नहीं है, एक ही है सारा रियल फ्लो है। सो सी ऑप्शन इज राइट क्योंकि ये फैक्टर पेमेंट एंड कंजम्पशन दोनों अपना मोनिटरी फ्लो आ। ओके, नेक्स्ट देखो नाइन्थ क्वेश्चन, ये एनडीपी एट मार्केट प्राइस गिवन डाटा तो प्राप्त करना है, ये फॉर्मूलेज है। ठीक है, फॉर्मूले ला के सीख करना है। ठीक है, सो देखो ये एनडीपी पता करना उन्होंने किन्ना कढ़िया आ 92,005 करोड़। ठीक है, ये उन्होंने किदा कढ़िया कढ़िया एनडीपी। ठीक है, एनडीपी साडा जरा कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल आ मतलब कि डेप्रीसीएशन माइनस आ। ठीक है, डीपी बाकी सारा कुछ है, नैट फैक्टर फ्रॉम अब्रॉड नैट आवी प्लस है देवेच। ठीक है, बाकी सारी चीज़ें प्लस कर दो, एक चीज़ डेप्रीसिएशन माइनस कर दूंगे थोड़ा आंसर आ जाना है। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हाँ ये भी क्योंकि ये नेशनल नहीं है ना अपना कंट्री का है, सो आ भी चीज़ थोड़ा माइनस हो जाना है। ओके, क्योंकि माइनस में ऑलरेडी प्लस हो जाना है, याद रखियो कि ऑलरेडी माइनस में सेगा इन्हें प्लस हो जाना है, तो अपना जो डेप्रीसिएशन है इन्हें भी माइनस हो जाना होता है। ओके, सो नेक्स्ट देखो 10th question किया, which of the following statement is correct, not correct? ठीक है, इन विच करैक्ट नहीं किड़ा है, सो आंसर देख लो सिंपल कि EPS जो होता है एवरेज प्रोस्पेंसिटी टू सेविंग रेशियो ऑफ सेविंग एनी पर्टिकुलर लेवल ऑफ कंजम्पशन। ठीक है, कितने भी हो सकता है उत्ते आला, उत्ते आला। अच्छा, कमेंट्स यार, कमेंट्स पढ़न का मे बी मेरे को शो नहीं हो रहा है कमेंट्स। ठीक है, सो कमेंट्स नो छो कमेंट्स, अच्छा मैं चेक करता हूँ कमेंट्स, जस्ट वेट, वेयर इज कमेंट, कमेंट्स शोज नहीं हो रहे यार, है ना। ठीक है, नेक्स्ट देखो, जस्ट तुसी देख लो जे दे विच आ गया तो ठीक है, नहीं तो की कर सकते आपां। ओके, मेरे ख्याल नाल तो आना ही है क्योंकि आपां सारे एक बार रिविजन करा दिंदा तुहानू जिहड़े कि टॉप जिहड़े एमसीक्यूज आने हैं तुहानू। ओके, सो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है 11th है, दोनों रीड करो, देखो स्लोप ऑफ कंजम्पशन कर्व इज इंडिकेट बाय ईपीसी। ठीक है, एवरेज प्रोस्पेंसिटी टू कंज्यूम की केड़ा स्लोप करता है, स्लोप कंजम्पशन कर्व। ठीक है, इट्स राइट। उसके बाद देखो, इन अ टू सेक्टर इकोनॉमी इफ इनकम इज जीरो कंजम्पशन विल बी जीरो। याद रखियो टू सैक्टर इकोनॉमी में जे ता इनकम जीरो आ तो कंजम्पशन भी जीरो होगा टू सैक्टर इकोनॉमी में। ओके, ठीक है, उस तो बाद नैक्सट है फिर तुम आइडेंटिफाई करना है इन्होंने कि राइट है। ओके, सो ये देखो मार्जिनल प्रोस्पेरिटी टू कंज्यूम का जो फॉर्मूला होंगे आ ये होंगे आ। ठीक है, चेंज इन कंजम्पशन चेंज इन इनकम। ओके, इनवैसटमेंट मल्टीप्लायर ये भी गलत है, मार्जिनल प्रोस्पेरिटी टू सेव ये भी इतने वाई आना है अपना। ओके, ये फॉर्मूला की है मार्जिनल प्रोस्पेरिटी टू सेव का की होना है, चेंज इन सेविंग चेंज इन कंजम्पशन। ओके, एग्रीगेट डिमांड भी गलत है। ओके, सो एक ही सही है, मार्जिनल प्रोस्पेरिटी टू कंज्यूम कंजम्पशन चेंज इन कंजम्पशन ओवर चेंज इन इनकम। ठीक है, सो नेक्स्ट देखो 13 की है, इफ द मार्जिनल ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तुम्हें पूछा जाना है, देखो एमपीसी कितना है ग्रेटर दैन मार्जिनल प्रोस्पेरिटी।
ठीक है, टू सेव द वैल्यू ऑफ मल्टीप्लायर विल ग्रेटर देन टू. ओके, सेविंग तो ज्यादा है साडा मार्जिनल परसेंटेज टू कंज्यूम, सो साडा की है ग्रेटर देन टू होना है हमेशा, याद रखो. उस बाद देखो 14 क्वेश्चन की है, विजिबल है ना सारे नु. सपोज एन इकोनॉमी विच इनकम रेज फ्रॉम 5 करोड़ ठीक है टू 6 करोड़, ठीक है देखो 6000 करोड़, 5000 करोड़ तो 6000 करोड़ इंक्रीज हो गया इनकम एज अ रिजल्ट ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर राइज 4000 तो 46000 करोड़ हो गया. ठीक है, मार्जिनल परसेंटेज टू कंज्यूम कितना होगा, ये साडा होना 0.6. ओके, सो क्योंकि देखो एक्सप्लेनेशन किया साडा, देखो मार्जिनल परसेंटेज टू कंज्यूम चेंज इन कंजम्पशन ओवर चेंज इन इनकम है ना, चेंज इन कंजम्पशन में कितना चेंज किया, 4000 तो 46000 हो गया, 4600 हो गया, तो कितना चेंज आया, 600 का चेंज आया कंजम्पशन में, इनकम में कितना चेंज आया, 5000 तो 6000 हो गए, कितना चेंज आया, ओनली 1000 का. सो इन्हें डिवाइड करेंगे चेंज इन कंजम्पशन चेंज इन डिवाइड चेंज इन इनकम ओवर कितना जाना 0.5 इज आंसर. ठीक है, सो 0.6 क्यों लिखा है, 0.5 होना है ओबियस, मतलब कि ऑप्शन देखो कोई भी बाकी है नहीं गा, ए ही आप ले सकते हैं, 6 ले सकते हैं, बिकॉज तुम डिवाइड करोगे ना इतना कुछ आना आंसर. ठीक है, थोड़ा सा पॉइंट अगे होना है. सो उस तो बाद देखो क्वेश्चन है का, देखो ए सिचुएशन इन विच पर्सन विल नॉट विलिंग टू वर्क एग्जिस्टिंग वेज रेट इज कॉल्ड, याद रखो जो भी ना एग्जिस्टिंग वेज रेट से कोई बंदा काम करना नहीं चाहता ना, उसको वॉलेंट्री अपना अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं. ठीक है, वो काम ही नहीं करना चाहता है, उन्होंने काम तो मिल रहा है, नॉट विलिंग है ना, काम मिल रहा है बट काम नहीं करना चाहता, उसको अपना वॉलेंट्री कहेंगे अपनी इच्छा ना लो, बेरोजगार है. ओके, सो नेक्स्ट देखो कि हायर वैल्यू ऑफ एमपीसी इज मोर इज द वैल्यू ऑफ मल्टीप्लायर, MPC की जी वैल्यू अपनी ज्यादा होगी तो की होना है साडा मल्टीप्लायर भी ज्यादा होना है. ठीक है, ओबियस है थानू पता है MPC से डिपेंड करता साडा जिहड़ा है मल्टीप्लायर इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर, सो जिन्ना हाई होगा उन्ना वैल्यू भी ज्यादा होना मल्टीप्लायर का. नेक्स्ट देखो ऑप्शन की है कि अकॉर्डिंग टू कीन्स थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट एट द स्टेट ऑफ अंडर एम्प्लॉयमेंट कैन नेवर एग्जिस्ट इन द इकोनॉमी, गलत है. ठीक है, वो जिहड़ा कीन्स सीगा वो हमेशा कहिंदा सी, कीन्स की कहिंदा सी कि इकोनॉमी विच ना हमेशा अंडर इंप्लॉयमेंट हुंदा है. ठीक है, कदे भी फुल इंप्लॉयमेंट नहीं हुंदा है, हमेशा अंडर इंप्लॉयमेंट हुंदा है, इस करके याद रखियो ये गलत है. सो फर्स्ट ऑप्शन सही है साडा, सो सी ऑप्शन इज राइट. ओके, ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, सैकेंड गलत है. उस तो बाद देखो 17 की है, इन द इकोनॉमी इनकम जनरेटेड 4 टाइम्स एट द इंक्रीज ऑफ इन्वेस्टमेंट, ठीक है 4 टाइम्स इंक्रीज हो गया, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एमपीसी एंड एमपीएस, ये सानू फॉर्मूला के करना पड़ना है. ठीक है, 4 टाइम इंक्रीज हो गया, सो एमपीसी होना है इना, देखो इन्होंने कढ़िया होया है, सो तुसी देख सकते हैं कितना करना है. देखो के कितना हो गया 4, साडा फॉर्मूला की है मल्टीप्लायर का फॉर्मूला आया 1/1 माइनस एमपीसी. ठीक है, की है मल्टीप्लायर का फॉर्मूला 1/1 माइनस एमपीसी, तो देखो मल्टीप्लायर साडा 4 है, 4 आपा पुट करेंगे इथे. ओके, 1 माइनस एमपीसी, सो एमपीसी जो सॉल्व करोगे तो कितना जाना है 1/4. ठीक है, ओके इना आया. उस तो बाद देखो एमपीसी 1 माइनस एमपीसी इज इक्वल टू 1/4, उस तो बाद इन इधर करांगे तो आना है, उस तो बाद एमपीसी इज इक्वल टू 1 माइनस 4, सो 0.75 आंसर आना है. एक बार सॉल्व कर लो तुम अपनी कॉपी पे लिख के. ठीक है, उस तो बाद देखो एमपीएस करना है, एमपीएस तुम्हें पता है कि 1 एमपीएस आ, देखो साडा जिहड़ा ना एमपीएस 1 इज इक्वल टू एमपीएस प्लस एमपीसी हुंदा है. ठीक है, जे थानू एमपीएस या एमपीसी विचों कुछ भी एक निकल गया ना, तुसीं 1 विचों माइनस कर दोगे अपने आप ही निकल जाना है. सो देखो 0.75 कितना आ गया, ये साडा एमपीसी आ गया, सो 1 माइनस करांगे अपने आप ही साडा 25 आ जाना है, 0.25 इट्स अ एमपीसी. ठीक है, एमपीएस एंड एमपीसी दोनों 1 इक्वल टू 1 हुंदा है, याद रखो. थानू समझ आया होना कि नहीं आया होना, बट तुसी एक बार कॉपी ते कट के देखो फॉर्मूला लिख के, तुसी इजीली कर पाओगे. ओके, सो नेक्स्ट देखो मल्टीप्लायर का फॉर्मूला है, याद रखियो हमेशा ही थानू पूछा जाना है मल्टीप्लायर का फॉर्मूला की है 1/1 माइनस एमपीसी. ओके, नेक्स्ट देखो व्हेन एग्रीगेट डिमांड ग्रेटर देन एग्रीगेट सप्लाई, ठीक है उदो की हुंदा है प्लान इन्वेंटरी फॉल्स बिलो द डायरेक्ट लेवल. ओके, नो इट्स अ डायरेक्ट रिलेशन. ठीक है, ए ऑप्शन इज राइट कि सेकंड सी आना है, सो वाई सही तो है.
प्लान इन्वेंट्री फॉल्स बिलो द डिजायर लेवल, सही है। उसके बाद मल्टीप्लायर एंड एमपीसी की होता है, देखो मल्टीप्लायर एंड एमपीसी इट्स द राइट आंसर इज अ डायरेक्ट रिलेशन होता है। मल्टीप्लायर एंड एमपीसी विच याद रखियो डायरेक्ट रिलेशन होता है, जे एमपीसी साडा इंक्रीज हो रहा है साडा मल्टीप्लायर भी इंक्रीज होना है, जे एमपीसी साडा डिक्रीज हो रहा है साडा मल्टीप्लायर भी डिक्रीज होना है, इस करके इहदे विच डायरेक्ट रिलेशन होता है, मल्टीप्लायर इज इक्वल टू एमपीसी विच डायरेक्ट रिलेशन। उस तो बाद देखो वैन साडा जिहड़ा सेविंग है ग्रेटर सेविंग लैस दैन इनवैसटमेंट, ठीक है, सो इनवैसटमेंट ग्रेटर दैन सेविंग उदो की कहिंदे नैशनल इनकम विल राइज, ठीक है। तुसी इन्वेस्टमेंट ज्यादा कर रहे हो सेविंग घट कर रहे हो तो ओबियस है ताडा नेशनल इनकम बढ़ना है ना इंक्रीज होना है, ओके। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन की है और सेकंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ इंडिया, ये तुसी घट ही पढ़िया होना है ना इकोनॉमिक डेवलपमेंट की होया एट द टाइम ऑफ ब्रिटिश टाइम पीरियड विच इंडियन इकोनॉमी किदां दी सी, ठीक है, तुहानू पता डिसएग्रीगेटेड सी इकोनॉमी, सैमी फैडरल सी, ठीक है, कलोनिकल कलोनियल सीगा, ऑल ऑफ दिस सारे आने हैं, ठीक है। उस टाइम साड़ी जी इकनोमी ने बहुत ग्रोथ रेट घटती, बहुत मतलब कि खत्म ही समझो इदा का सीगा। उस बाद फर्स्ट अटैम्प्ट एस्टीमेट द नैशनल इनकम इंडिया ड्यूरिंग द ब्रिटिश पीरियड मेड बाय, देखो फर्स्ट अटैम्प्ट किने कीता सीगा कि नैशनल इनकम फाइंड आउट करदे सीगे ड्यूरिंग द इंडिया ब्रिटिश पीरियड विच, किने कीता सीगा याद रखो दादा भाई नौरोजी, ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने फर्स्ट अटैम्प्ट कीता सी नैशनल इनकम फाइंड आउट करन दा ड्यूरिंग द ब्रिटिश टाइम, ओके। So 17 को 21 देखो which of the following statement is not correct, ठीक है, industrial sector at the time of independence, independence the time industrial sector their according केड़ा statement गलत है, देखो ये option की है promotion and incentives to the Indian handicraft industry, नहीं बिल्कुल, जिहड़ी साडी उस टाइम साडी जिहड़ी इंडस्ट्री सी ना मेन हैंडीक्राफ्ट सीगी जिसनों की अंग्रेजा ने मिलकर पूरी तरह खराब करता सीगा, ठीक है, हैंडीकैप नु उन्होंने कहा सी तुसी इत्थे दा समान कोई यूज ही नहीं करना, सारा कुछ कित्थों मंगाना असी ब्रिटेन तो मंगाना उही तुसी यूज करोगे, ठीक है, हैंडीमेड सारे चीजा बर्बाद करते सी, सो यही अपना गलत है। उतो बाद लैक ऑफ कैपिटल गुड्स ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है, वन साइडेड मॉडर्न इंडस्ट्री स्ट्रक्चर ये भी हो गया सी, लिमिटेड ऑपरेशन सारा कुछ ये सही है, बस यही है कि वह हैंडीक्राफ्ट नु प्रमोशन नहीं किया बल्कि खराब कर दिता बिल्कुल ही। उतो बाद बायम ऑपरेशन देखो चूज द मैच विद राइट आंसर, ठीक है, इहदे विच चूज करना राइट, नाबाद 1950 विच नहीं, ठीक है, आर बी आई अपना 1955 नहीं 1935 विच होया सी, याद रखियो कदों होया सी आर बी आई 1935 विच, नैशनल डिवेलपमेंट काउंसिल ए 1952 विच होया सी इज द राइट आंसर, ठीक है, नैशनल डिवेलपमेंट काउंसिल 1952, ओके 1952 विच होया सीगा। उस तो बाद देखो नैक्सट है फिर तुसीं इहदे विच दसना कि किहड़ा राइट है किहड़ा रोंग है, सो देखो की है स्टेटमेंट, लिबरलाइजेशन इज अ प्रोसेस ऑफ ओपनिंग लार्ज पार्ट ऑफ इकोनॉमी फॉर नॉन गवर्नमेंट सैक्टर, लिबरलाइजेशन की सीगा, लिबरलाइजेशन सी कि तुसी लाइसेंस प्रणाली नु खत्म करना, याद रखो लिबरलाइजेशन मतलब सीगा कि तुसी लाइसेंस जिहड़ा प्रणाली है ना लाइसेंस नु खत्म कर देना, सारे नु आपां कहदा सी कि लाइसेंस बिना लाइसेंस तो तुसी प्रोसेस काम कर सकते हैं, सो इन्हां ने क्या नॉन गवर्नमेंट सैक्टर, ये तो किहदे विच सीगा प्राइवेटाइजेशन दा पार्ट है, सो स्टेटमेंट फर्स्ट इज इनकोरैक्ट, ठीक है, ओके, स्टेटमेंट फर्स्ट इज इनकरेक्ट। सेकंड देखो ऑब्जेक्टिव ऑफ WTO इज अ फैसिलिटेट इंटरनेशनल ट्रेड इज आल्सो इज अ करेक्ट, दोनों करेक्ट ही है, मे बी हाँ आंसर किया दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। उस तो बाद देखो 24th की है डैश इज द फाउंडर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, देखो तुहानू मे बी हले तक किसी ने नहीं पता होना है कि ग्रीन रेवोल्यूशन का फाउंडर कौन सीगा, साड़ी हरी क्रांति आई सी कौन है साडा नॉर्मन बोरलच, ठीक है, याद रखियो कौन है ग्रीन रेवोल्यूशन जी हरी क्रांति का फाउंडर सीगा नॉर्मन बोरलच, ठीक है, बोरलच का। उस तो बाद देखो 25th की है द मोस्ट बेनिफिट स्टेट ड्यू ग्रीन रेवोल्यूशन किड़े ओबियस है पंजाब, तुहानू सारे नू पता है पंजाब विच हरी क्रांति का बहुत ज़्यादा प्रभाव पिया सी, सब तो ज़्यादा पंजाब हरियाणा विच ओबियस ज़्यादा पिया सी पर पंजाब विच सब तो ज़्यादा हले भी है, ओके। उस तो बाद नैक्सट क्वेश्चन की है साडा 26 देखो फिर दो स्टेटमेंट रीड करो ये ज्यादा सेशन बहुत ज्यादा पूछे गए हैं इस करके ये ज्यादा ध्यान दो। सो देखो स्टेटमेंट फर्स्ट की है द मैथड ऑफ पॉवर्टी लाइन इज यूज टू मेयर रिलेटिव पॉवर्टी, ठीक है, वो नहीं जी पॉवर्टी लाइन आ वो सारे पॉवर्टी पता करने लिए यूज किया जाता है, सो गलत आंसर आ। सो सवर्ण जयंती रोजगार योजना इंप्लॉयमेंट प्रोग्राम इज एलिवेट पॉवर्टी, ये भी गलत आ, सो दोनों इनकोरैक्ट आ। उस तो बाद देखो विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट करैक्ट, इन्हां किहड़ा स्टेटमेंट करैक्ट नहीं है, देखो लैस पॉलिटिकल इंटरवेंशन, ठीक है, ये भी
ਇਹ ਤਾਂ ਸਹੀ ਆ ਕਿ ਲੈਸ ਮੋਨਾ ਉਹ ਨਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਅਕਾਊਂਟੇਬਿਲਟੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਿਸਸਟੇਬਿਲਟੀ ਆਫ ਇਕਨੋਮੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਆ ਨਾਟ ਟਰੂ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇਕਨੋਮੀ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਸਟੇਬਿਲਟੀ ਆ ਸੋ ਇਦਾਂ ਦੇ ਜੀਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਆ ਗਿਆ ਤੋ ਕੇ ਆ ਬਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਸਟ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਕਰ ਲਓ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਫਾਸਟ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਡੈਸ਼ ਵਾਜ ਦਾ ਇੰਡੀਅਨ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਐਲ ਪੀ ਜੀ ਕਲਾਸ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਜਦੋਂ ਐਲ ਪੀ ਜੀ 1991 ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਰੀਫੋਰਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਕਨੋਮੀ ਦਾ ਕੌਣ ਸੀਗਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਡਾ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਸੀਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਐਲ ਪੀ ਜੀ ਲਿਆਂਦਾ ਸੀਗਾ ਲਿਬਰਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਗਲੋਬਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਇਨ 1991 ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਓਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਆ ਦੇਖੋ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਫਿਰ ਮੈਚ ਕਰੋ ਇਸ ਨੂੰ ਐਂਡ ਇਹਦੇ ਆਂਸਰ ਕੱਢੋ ਸੋ ਦੇਖੋ ਫਸਟ ਕੀ ਆ ਰਿਫੋਰਮਸ ਇਨ ਇਨਡਾਇਰੈਕਟ ਟੈਕਸਿਸ ਠੀਕ ਆ ਸੋ ਫਸਟ ਦਾ ਇਹ ਹੀ ਆ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਸੈਕਟਰ ਰਿਫੋਰਮਸ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਓਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਕੰਡ ਦੇਖੋ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਫ ਰੂਪੀਜ਼ ਕਦੋਂ ਆਇਆ ਟ੍ਰੇਡ ਐਂਡ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਪੋਲਿਸੀ ਰਿਫੋਰਮਸ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਸੇਮ ਟੂ ਸੇਮ ਆ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਰੋਲ ਆਫ ਪਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਆਂਸਰਸ ਗਲਤ ਲਿਖੇ ਆ ਮੇਬੀ ਹਨਾ ਫੋਰਨ ਐਕਸਚੇਂਜ ਰਿਫੋਰਮਸ ਦੇਖੋ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਰੋਲ ਆਫ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣਾ ਸੀਗਾ ਫੋਰਨ ਐਕਸਚੇਂਜ ਰਿਫੋਰਮਸ ਨੋ ਟੈਕਸ ਟ੍ਰੇਡ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਐਂਡ ਪੋਲਿਸੀ ਰਿਫੋਰਮਸ ਮੇਬੀ ਰਿਮੂਵ ਐਕਸਪੋਰਟ ਡਿਊਟੀਜ਼ ਟੈਕਸ ਰਿਫੋਰਮਸ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਆ ਫੋਰਥ ਦਾ ਸੀ ਆ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਰੋਲ ਆਫ ਏ ਦਾ ਸੀਗਾ ਬੀ ਠੀਕ ਹੈ ਉਦੋਂ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਫ ਰੁਪੀਜ਼ ਇਹ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ ਫੋਰਨ ਐਕਸ ਰਿਫੋਰਮਸ ਆਫ ਇਨਡਾਇਰੈਕਟ ਟੈਕਸਿਸ ਟੈਕਸ ਰਿਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਯਾਰ ਇਹ ਡਾਊਟਡ ਆ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡੋ ਇਹਨਾਂ ਕੁਛ ਗਲਤ ਲਿਖਿਆ ਨੈਕਸਟ ਦੇਖੋ 30 ਵੈਨ ਵਾਜ ਦਾ ਨਿਊ ਇਕਨੋਮਿਕ ਪੋਲਿਸੀ ਅਨਾਊਂਸਡ ਨਿਊ ਇਕਨੋਮਿਕ ਪੋਲਿਸੀ ਕਦੋਂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ 1991 ਵਿੱਚ ਜੁਲਾਈ 1991 ਵਿੱਚ ਓਕੇ ਜੁਲਾਈ 1991 ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਨਿਊ ਇਕਨੋਮੀ ਦਾ ਰਿਫੋਰਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 31 ਕੀ ਹੈ ਡੈਸ਼ ਰੈਫਰਸ ਟੂ ਦਾ ਇੰਟਰਗ੍ਰੇਟਡ ਆਫ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਇਕਨੋਮੀ ਵਿਦ ਦਾ ਵਰਲਡ ਵਰਲਡ ਠੀਕ ਹੈ ਗਲੋਬਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਾਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਇੰਪੋਰਟ ਐਂਡ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 32 ਦੇਖੋ ਕੀ ਆ ਇਹ ਪਰਸਨ ਇਨ ਅਰਬਨ ਇੰਡੀਆ ਕੰਸੀਡਰ ਬਿਲੋ ਦਾ ਪੋਵਰਟੀ ਲਾਈਨ ਠੀਕ ਹੈ ਇਫ ਡੇਲੀ ਇਨਟੇਕ ਕੈਲੋਰੀਜ਼ ਲੈਸ ਦੈਨ ਠੀਕ ਹੈ ਅਰਬਨ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਅਰਬਨ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ 2100 ਕੈਲੋਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਾਂਗੇ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਕਹਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੋਵਰਟੀ ਨਹੀਂ ਖਿਲਾਵਾਂਗੇ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ ਖਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਰਬਨ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ 2100 ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਐਂਡ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 2400 ਜੇ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ ਖਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਓਕੇ ਜੇ ਇਸ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬ ਖਿਲਾਉਂਗੇ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਕਿੱਥੇ ਅਰਬਨ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ 2100 ਕੈਲੋਰੀ ਐਂਡ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ 2400 ਕੈਲੋਰੀ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਆ ਜੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬ ਆ ਉਹ ਤੋਂ 33 ਦੇਖੋ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕੀ ਆ ਵਿਚ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਇਜ਼ ਅ ਸੈਲਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸੈਲਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਕਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਸੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਯੋਜਨਾ ਇਹ ਵੀ ਸਰਵ ਜਯੰਤੀ ਸਰਕਾਰੀ ਯੋਜਨਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਯੋਜਨਾ ਐਂਡ ਰੂਰਲ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਗ੍ਰੀਨ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਠੀਕ ਹੈ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਸਾਰੇ ਦੇਖੋ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਹੀ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਨਾ ਪੈਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਸਾਰੇ ਆਲ ਆਫ ਦੇਸ ਆ ਜਿਹਦਾ ਆ ਗਿਆ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਸਾਰੇ ਆ ਓਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਨੈਕਸਟ ਕੀ ਆ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰੈਕਟ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਆ ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੈਕਟ ਹੈਗਾ ਸਵਰਨ ਜਯੰਤੀ ਇਹ ਸਹਾਰੀ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਯੋਜਨਾ 1997 ਵਿੱਚ ਬਣਿਆ ਸੀਗਾ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਓਕੇ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ 35 ਵੈਨ ਏ ਪਰਸਨ ਇਜ਼ ਰੈਡੀ ਟੂ ਵਰਕ ਐਟ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਵੇਜ ਰੇਟ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਵੇਜ ਰੇਟ ਤੇ ਵਰਕ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਆ ਬਟ ਵਰਕ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਅਵੇਲੇਬਲ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹ ਕਹਾਂਗੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਇਸ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਇਨਵੋਲੰਟਰੀ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਬਸ ਉਸਨੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਨਇੱਛਿਤ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਆ ਇਸ ਨੂੰ ਇਨਵੋਲੰਟਰੀ ਅਨਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਕਹਾਂਗੇ 37 ਦੇਖੋ ਕਿ ਡੈਸ਼ ਆਰ ਦਾ ਹਾਇਰਡ ਔਨ ਦਾ ਡੈਸ਼ ਇਜ਼ ਦਾ ਹਾਇਰ ਔਨ ਦਾ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਬੇਸਿਸ ਆਫ ਆਲਸੋ ਸੋਸ਼ਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਠੀਕ ਹੈ ਰੈਗੂਲਰ ਵਰਕਰਸ ਆਪਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਵਾਲੇ ਚੈਪਟਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਰੈਗੂਲਰ ਵਰਕਰਸ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਇਰ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵਰਕਰਸ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਟੀਚਰਸ ਹੋ ਗਏ ਬਾਕੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ ਰੈਗੂਲਰ ਵਰਕਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਹਾਇਰ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਸਟੈਟਿਕਸ ਫੋਰ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਆ ਰਿਹਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਚੈਪਟਰ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਚੈਪਟਰ ਆ ਰਿਹਾ ਸੋ ਦੇਖੋ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਦ ਰੇਂਜ ਆਫ ਸਿੰਪਲ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ
मीन जो आइडियल है हमेशा माइनस वन तो प्लस वन के बीच ही होंगे है। ठीक है, रेंज की है कोरिलेशन का माइनस वन तो प्लस वन तक। उस तो बाद 38 देखो, इनू रीड करो, देखो कोरिलेशन की है, कोरिलेशन कोफिशिएंट बिटवीन प्राइस कार एंड डिमांड ऑफ कॉफी इज अ जीरो। यस, देखो ना कोरिलेशन ऑब्वियस, तुम पहले समझो कि कोरिलेशन होंगे की है। ठीक है, इसको कोरिलेशन एक बार समझ लो क्योंकि छोटा जा पार्ट है, थानू इसके तीन तीन का एमसीक्यूज आने हैं। देखो 37 38 फोर एमसीक्यूज चार नंबर आने हैं, तुसी इजीली कर पाओगे। सो कोरिलेशन देखो सिंपली की हुंदा है, कोरिलेशन ना किसी भी दो जिहड़े कि रिलेटिव चीजा है, दो वेरिएबल है, समझ लो कि कोई चीज का डिमांड है उसकी प्राइस। ठीक है, उस चीज को जो आप कोरिलेट करते हैं ना, उन्होंने रिलेशन स्थापित करते हैं, उसमें आप कोरिलेशन कहते हैं। सो एक दूसरे ना डिपेंडेंट भी होना चाहिए, एक दूसरे ना थोड़ा ज्यादा रिलेट होना चाहिए है, फिर असं कोरिलेशन कर सकते हैं। सो इतने तुम देख पा रहे हो, देखो कोरिलेशन बिटवीन की सा प्राइस ऑफ कार, कार की प्राइस है तो कॉफी की प्राइस, ये की रिलेशन बना सकते हैं। कार की प्राइस का रिलेशन आप किस चीज़ ना बना सकते, पेट्रोल ना बना सकते हैं, किसी होर कार ना बना सकते हैं, या टायर्स की कीमत ना बना सकते हैं, या कुछ भी बना सकते हैं, बट कॉफी ना थोड़ी ना बना सकते हैं। सो ओबियस जीरो होता हमेशा। ठीक है, सो ये जीरो होना क्योंकि इन्हें कोई रिलेशन ही है नहीं। तो सेकंड देखो स्टेटमेंट की है, इफ द बोथ सीरीज अरेंज इन द असेंडिंग ऑर्डर देयर इज अ परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन। यस, दोनों जो सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं ना, इसको आप पॉजिटिव पॉजिटिव किड़ा कोरिलेशन कहते हैं। सो बोथ स्टेटमेंट इज राइट। ओके, सो नेक्स्ट देखो, तुम सम सॉल्व करना पैना। तो देखो इफ एन किन्ने दी हुई है, सानू नंबर किन्ने आ 15 है। ठीक है, मीन साडा दिता होया है 25, एन वाई का मीन दिता होया 18। सो फॉर्मूला देखो लगा, आ फॉर्मूला लाना है, तुसी आ सारा कुछ तुहानू दिता होया है, एंड तुसी कोरिलेशन कढ़ना है। देखो कोरिलेशन डायरेक्ट एक जिहड़ा डायरेक्ट मैथड है कोरिलेशन कढ़न दा। ठीक है, एक्स वाई जेड ओवर सिग्मा एक्स दी टू सिग्मा वाई दी टू। ठीक है, सो सारा कुछ तुहानू इनफॉर्मेशन दिता है, फॉर्मूला याद रखियो, इट्स अ डायरेक्ट कोरिलेशन फॉर्मूला है। सो इस फॉर्मूले च पुट करके तुसी ईजली आंसर कढ़ सकोगे। सो बी आंसर आ जाना है। उस तो बाद देखो आएगा की है रैंक कोरिलेशन, रैंक कोरिलेशन का फॉर्मूला भी दिता हुआ। रैंक कोरिलेशन का फॉर्मूला की है, 1 माइनस 6 सिगमा डी टू एन 3 माइनस एन। ओके, थानू सारा कुछ दिता हुआ, देखो एन किन्ना है 10 है, सिगमा डी टू किन्ना है, डी दी स्केयर 2 204। ओके, तुसी इहदे विच फाइंड आउट की करना है, जस्ट सारा कुछ तो दिता ही हुआ, बस तुसी रैंक कोरिलेशन फाइंड आउट करना है, तुसी इजीली फाइंड आउट कर सकोगे। ओके, सो नेक्स्ट देखो, फर्स्ट चैप्टर तो स्टार्ट करते हैं एमसीक्यूज, जहाँ थानू ना सब तो पहले लास्ट चैप्टर तो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, लास्ट चैप्टर तो थानू कुछ एमसीक्यूज करा दूंगा ताकि थानू याद रहे, पहले कुछ चैप्टर तो पढ़े होने हैं, कोरिलेशन वाला चैप्टर तो बिल्कुल भी नहीं पढ़िया होना है। सो कोरिलेशन चैप्टर कर लेंगे सब तो पहले आप, किधर गया अनइंप्लॉयमेंट। ओके, सो देयर इज अ कोरिलेशन चैप्टर। देखो कोरिलेशन चैप्टर के ना बेसिक गल्ला तुहानू मैं समझा दूंगा। ठीक है, बेसिक गल्ला की है, कोरिलेशन दो वेरिएबल्स के बीच जिहड़ा रिलेशन आप पता स्थापित करते हैं। ठीक है, दोनों रिलेशन दोनों जिहड़े वेरिएबल्स है ए एंड बी हो सकता है, वह एक दूसरे नाल रिलेटेड होना चाहिए थोड़ा। ठीक है, हुण देखो जो भी ना असीं कोरिलेशन नूं किसी ग्राफ से दिखाते हैं उसनूं स्कैटर डायग्राम कहते हैं। याद रखियो जो भी कोरिलेशन नूं आपां ग्राफ से दिखाना हुंदा है उसनूं स्कैटर डायग्राम के थ्रू दिखाते हैं, जां इसनूं दो मैथड दिखाउंदे, एक मैथमैटिकल एक नॉन मैथमैटिकल। तुहानूं मैं लिख के करा दूंगा जां इदां करा, लिख के करा दूंगा। ठीक है, देखो थोड़ा बेसिक गल्ला सीख लो, फिर इस चैप्टर में तुसीं सारे एमसीक्यूज कर लोगे ईजली। सो सब तो पहला देखो जिहड़ा कोरिलेशन आ, ठीक है, इसनों आर दे नाल डोनेट करते हैं। याद रखियो कोरिलेशन आप आर दे नाल, छोटी आर दे नाल डोनेट करते हैं। इसनों दो मैथड आ प्रेजेंट करन दे, एक मैथमैटिकल मैथमैटिकल, ठीक है, एंड नॉन मैथमैटिकल नॉन मैथमैटिकल। याद रखियो कि मैथड आ मैथमैटिकल नॉन मैथमैटिकल। मैथमैटिकल विच ना कि कार्ल पीयरसन का है, तुहानू पता है कार्ल पीयरसन का जिहड़ा मैथड आ, एंड सैकेंड हैगा साडा स्पीयरमैन का, है ना, स्पीयरमैन का जिहड़ा हैगा, ये दोनों जिहड़े कार्ल पीयरसन का मैथड एंड स्पीयरमैन का जिहड़ा मैथड आ, ये दोनों मैथमैटिकल मैथड आ। नॉन मैथमैटिकल मैथड विच हैगा अपना स्कैटर डायग्राम। ठीक है, स्कैटर डायग्राम है, जस्ट याद रखियो नॉ जे तुहानूं पुछा गया ना नॉन मैथमैटिकल जिहड़ा प्रेजेंट करन दा कोरिलेशन किहड़ा मैथड आ, स्कैटर डायग्राम याद रखियो, एंड मैथमैटिकल किहड़ा आ साडा कार्ल पीयरसन का मैथड, एंड रैंक कोरिलेशन जिहड़ा आ स्पीयरमैन का आ।
ओके इज दैट क्लियर। उस तो बाद देखो ये डिग्रीज केड़े-केड़े है, कोरिलेशन दे डिग्रीज केड़े-केड़े होंगे है। सब तो पहला याद रखो कोरिलेशन ना एग्जिस्ट के विच याद कर, हमेशा याद रखना कि कोरिलेशन जिहड़ा एग्जिस्ट करता है माइनस वन तो लैके प्लस वन दे विच तक, ठीक है, इहदे विच ही एग्जिट करना, एक तो ना ही इधर जा सकता है ना ही इधर जा सकता है। ओके इज दैट क्लीयर। जे हम देखो केड़े-केड़े कोरिलेशन है, जे फर्स्ट है फर्स्ट इनू कहने परफेक्ट, परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन, ठीक है, परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन जो प्लस वन आ गया, ठीक है, आ वाला इनू आप परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन कह दें। उस तो बाद सैकेंड साडा इंपॉर्टेंट है परफेक्ट नैगेटिव कोरिलेशन, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, आवाज में फॉलो करो, ठीक है, कोरिलेशन क्या होगा माइनस वन। ओके इज दैट क्लियर ना, जो परफेक्ट पॉजिटिव जो कोरिलेशन है प्लस वन है, परफेक्ट नैगेटिव कोरिलेशन की है माइनस वन है। उस तो बाद ये आता है थर्ड जरा जीरो, ठीक है, इन्होंने आऊगा ना इतने जीरो, जीरो की होंगे साडा जीरो कोरिलेशन, यानी कि नो कोरिलेशन, नो कोरिलेशन भी कह सकते हैं, जीरो कोरिलेशन कहते हैं, इन्होंने कोई कोरिलेशन ही नहीं बनता, उसमें जीरो कह देते हैं। ओके सो इस दे डिग्रीज तुम याद रखियो हमेशा, एक थिंग से रिलेटेड की याद रखने वाला है, देखो हमेशा याद रखियो ना आ कोरिलेशन देखो इदा का होंगे। ओके जो भी ना नीचे तो उपर वल जाऊगा, ठीक है, एक लीनियर याद रखियो, जो भी लैफ्ट कोर्नर तो राइट साइड जाऊगा अपर साइड, यानी कि लो साइड तो अपर साइड जाऊगा, यह हमेशा पॉजिटिव होना है, यह हमेशा कितना होना है पॉजिटिव होगा। ओके जे यही चीज ना उल्ट जाता है, मतलब कि अपर तो थले वाल आता है, याद रखो कितना अपर तो थले वाल आता है, इसमें अपन नैगेटिव कहने हैं, नैगेटिव कोरिलेशन। ओके दैट क्लियर, जे लो तो अबव जा रहा है, वे बच्चों ना करो बची है चलो, जे लो तो अपर जा रहा है, ठीक है, लेफ्ट कॉर्नर तो राइट, सो इसमें पॉजिटिव कहने हैं, एंड जो थले तो मतलब ऊपर तो थले आ रहा है इसमें नैगेटिव कहने हैं। एक याद रखियो एक इतने लीनियर एंड नॉन लीनियर भी आ जाता है, देखो लीनियर कहड़ा होंगे है, जे लाइन में बने ना एक सीधी लाइन में उसमें लीनियर कह देंगे है, जे ये लीनियर में ना बने, ठीक है, इधर उधर जा रहा है घूम फिर के जा रहा है, जहाँ नहीं बन रहा ना लाइन, उसनों अपन नॉन लीनियर कहने हैं। ओके That clear? उस तो बाद देखो ये होर की याद रखने वाला है, एक कई तरह के जो है ना वह होंगे, देखो कई तरह के साडे कोरिलेशन होंगे, फर्स्ट कोरिलेशन साडा आऊगा जिन्होंने आप सिंपल कोरिलेशन कहने, सिंपल कोरिलेशन, ये हमेशा याद रखो कोरिलेशन टू वेरीएबल्स होंगे, ये आप रिलेशन पता करते हैं टू वेरीएबल्स के। ओके जे सिंपल कोरिलेशन टू वेरीएबल आ एंड उन्होंने ही स्टडी कर रहे हैं, इसमें आप सिंपल कोरिलेशन कहेंगे। सैकेंड साडा आ गया पार्शियल, पार्शियल, ठीक है, पार्शियल विच टू वेरीएबल्स तो मोर दैन टू होंगे, ठीक है, याद रखो मोर दैन टू वेरीएबल, मोर दैन टू वेरीएबल तो होंगे आ, बट आप स्टडी टू वेरीएबल की करते हैं, याद रखो स्टडी टू वेरीएबल की करना है। ओके सिंपल विच की होना टू वेरीएबल्स ही होना है, स्टडी भी टू वेरीएबल्स होगी, वो तो गल वक्री है, ठीक है, पार्शियल कोरिलेशन विच की होना है मोर दैन टू वेरीएबल हो गए, बट स्टडी आप दो वेरीएबल की करनी है। एंड थर्ड देखो किड़ा होंदा है मल्टीपल, मल्टीपल कोरिलेशन, मल्टीपल कोरिलेशन विच की होंदा है मोर दैन टू वेरीएबल होंदे है, आपां स्टडी भी मोर दैन टू वेरीएबल्स दी करदे हैं। ओके थर्ड की है मल्टीपल कोरिलेशन विच की होना है मोर दैन टू वेरीएबल्स आ, मोर दैन टू वेरीएबल्स एंड स्टडी भी मोर दैन टू वेरीएबल्स दी करदे हैं। पार्शियल विच मोर दैन टू वेरीएबल तो होंदे है पर स्टडी सिर्फ टू वेरीएबल दी करदे हैं, एंड जी सिंपल टू वेरीएबल्स ही होंगे एंड स्टडी भी टू की करते हैं। इज दैट क्लीयर। ओके उस तो बाद देखो एक चीज तुम ना क्लासा में तुम्हें सिखाया होना कि परसेंटेज के अकॉर्डिंग तुम डिग्रीज दिते जाते हैं, उस तो बाद देखो कोरिलेशन की डिग्रीज केड़े केड़े होंगे। ओके एक तो गल हमेशा याद रखियो माइनस वन तो, ठीक है, कितने प्लस वन के बच्चे ही इन्हें करना है कोरिलेशन ने, यह तो हमेशा याद हो गया। उस तो बाद देखो एक फर्स्ट अपना ना इनू कहते हैं हाई, हाई कोरिलेशन, ठीक है, उस तो हाई कोरिलेशन नहीं, ये सब तो पहले होता परफेक्ट, परफेक्ट उस तो बाद हाई, उस तो बाद लो,
ठीक है, उस तो बाद कड़ा हुंदा है जीरो। ओके परफेक्ट हाई एंड लो, इहदे विच देखो इहनां दे तुहानू डायग्राम जे होने हैं। परफेक्ट विच ना सीधी एक लाइन विच जाना है, सारे बिंदु जिहड़े होने ने इस लाइन ते होना है। ठीक है, परफेक्ट इहदे विच पॉजिटिव कह लो, जे पॉजिटिव नीचे तो उपर जा रहा है तो पॉजिटिव आ, जे उपर तो नीचे आ रहा है तो नैगेटिव है। ठीक है, याद रखो। ओके एंड ए पॉजिटिव आ, जे नीचे तो उपर जा रहा है तो परफेक्ट पॉजिटिव आ, एक लाइन दे विच याद रखो, एक लाइन दे विच जे उपर तो नीचे आ रहा है तो नैगेटिव आ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਕੀ ਆ, ਹਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਆ ਨਾ ਇਹਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਠੀਕ ਆ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਇਹਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਵੈਰੀ ਕਲੋਜ਼ ਟੂ ਸਟਰੇਟ ਲਾਈਨ, ਇਹ ਸਟਰੇਟ ਲਾਈਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਸਿਚੁਏਟਡ ਐਟ ਸਟਰੇਟ ਲਾਈਨ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਹਾਈ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇਹ ਵੈਰੀ ਕਲੋਜ਼ ਟੂ ਸਟਰੇਟ ਲਾਈਨ, ਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਣਾ ਆ, ਨੋਟ ਕਲੋਜ਼ ਟੂ ਸਟਰੇਟ ਲਾਈਨ, ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣਾ ਪੂਰਾ। ਐਂਡ ਜ਼ੀਰੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਬਣਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਹੋਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜ਼ੀਰੋ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਉਸ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਦੋ ਵੈਰੀਏਬਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਓਕੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲਿਆ ਸੀ ਕਾਰ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਐਂਡ ਕੌਫੀ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆ, ਕੁਛ ਵੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਾਰ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਦਾ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ, ਉਹਦੇ ਟਾਇਰਸ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਉਹਦੇ ਪਾਰਟਸ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ, ਬਟ ਕੌਫੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨਾ। ਓਕੇ, ਇਜ਼ ਦੈਟ ਕਲੀਅਰ? ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਕੁਝ ਐਮ ਸੀ ਕਿਊ ਸਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਤਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਇੱਥੋਂ ਦੇਖੋ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਫਸਟ ਤੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ, ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਏਮ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਏਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਨ ਵੇਰੀਏਬਲ ਫੋਰ ਏ ਗਿਵਨ ਵੈਲਿਊ ਆਫ ਦੇਅਰ ਅਦਰ ਵੇਰੀਏਬਲ। ਠੀਕ ਆ, ਵਨ ਵੇਰੀਏਬਲ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹਦਾ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਏਮ, ਨਹੀਂ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਰੋਂਗ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਆਪਾਂ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਪਤਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਟੂ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ। ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮੇਨ ਏਮ ਆਪਣਾ ਇਹੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ਿੰਗ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਬਿਟਵੀਨ ਟੂ ਵੇਰੀਏਬਲਸ, ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜੇ ਨਾ ਬਣਿਆ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਆ। ਓਕੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੀ ਦੇਖੋ ਕੀ ਆ, ਮਈਰਿੰਗ ਐਕਸਟੈਂਟ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਬਿਟਵੀਨ ਟੂ ਵੇਰੀਏਬਲਸ, ਇਹ ਵੀ ਸਹੀ ਆ। ਓਕੇ, ਸੋ ਬੀ ਐਂਡ ਸੀ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਸੈਕੰਡ ਕਿਹਾ, ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਕੰਸੀਡਰ ਫੋਰ ਮਈਰਿੰਗ, ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜਾ ਸੀਗਾ, ਨੋਨ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਸੇਮ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਉਣਾ ਲੀਨੀਅਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਿਟਵੀਨ ਟੂ ਵੇਰੀਏਬਲਸ। ਓਕੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਵੀਲੀਨੀਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਿਟਵੀਨ ਟੂ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੀਨੀਅਰ ਐਂਡ ਨੋਨ ਲੀਨੀਅਰ ਵੀ ਪਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਥਰੂ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਨਾ, ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਹੀ ਸੀ ਜਸਟ। ਉਤੋਂ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਸੁਪੀਰੀਅਸ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ, ਸੁਪੀਰੀਅਸ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੈਜੂਅਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਟੂ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸੁਪੀਰੀਅਸ ਕਹਿੰਦੇ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੈਜੂਅਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸਨੂੰ ਸੁਪੀਰੀਅਸ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਨਾ ਜੋ ਹੁਣ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਦੇਖੋ ਕੀ ਆ, ਇਫ ਦਾ ਪੋਲੇਟਡ ਪੁਆਇੰਟਸ ਇਨ ਇਸ ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ, ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਦੇਖੋ ਅਪਰ ਟੂ ਲੋਅਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹੁਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਰਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਪਰ ਟੂ ਲੋਅਰ ਜਾਂਦਾ ਉਸਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਾਂਗੇ, ਨੈਗੇਟਿਵ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਇਜ਼ ਦੈਟ ਕਲੀਅਰ ਨਾ, ਹੁਣੇ ਆਪਾਂ ਕਰਕੇ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਅਪਰ ਟੂ ਜਦੋਂ ਲੋਅਰ ਜਾਊਗਾ ਇਜ਼ ਅ ਨੈਗੇਟਿਵ, ਜੇ ਲੋਅਰ ਟੂ ਉੱਪਰ ਜਾਊਗਾ ਇਜ਼ ਅ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ। ਓਕੇ, ਸੋ ਦੇਖੋ ਨੈਕਸਟ ਕੀ ਆ, ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਦੇਖੋ, ਇਫ ਦਾ ਪੋਲੀਟਡ ਪੁਆਇੰਟ ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਇਵਨਲੀ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਡ ਆ, ਦੇਖੋ ਇਵਨਲੀ ਆ ਮਤਲਬ ਫ੍ਰੀਲੀ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਡ ਆ, ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇਸਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜ਼ੀਰੋ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਨਾ ਬਣਾ ਕੇ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਖਿਲ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਿਹੜਾ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜ਼ੀਰੋ, ਜਿੱਦਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਖਿਲ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਉਹ ਲਾਈਨ ਨਾ ਬਣ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਨਾ, ਉਸਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜ਼ੀਰੋ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਸਿਕਸ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕੀ ਆ, ਦੇਖੋ ਪੁਆਇੰਟਸ ਕੀ ਆ, ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਲੀਜ਼ ਔਨ ਅ ਸਿੰਗਲ ਲਾਈਨ, ਸਿੰਗਲ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਗਲ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਇੱਦਾਂ ਸਿੰਗਲ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਇੱਧਰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ, ਇੱਕ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਇਹ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਨੈਗੇਟਿਵ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਜਸਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੰਗਲ ਲਾਈਨ ਪੁੱਛਿਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਸਿੰਗਲ ਲਾਈਨ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਨੀਚੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨੀਚੇ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੋਣਾ ਸਾਡਾ, ਇਹ ਪਰਫੈਕਟ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਰਫੈਕਟ ਨੈਗੇਟਿਵ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਦੋਨੋਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਸਿੰਗਲ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਤਾਂ। ਓਕੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਵਨਥ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ, ਇਨ ਦਾ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਬਿਟਵੀਨ ਸ਼ੂਜ਼ ਐਂਡ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ। ਹੁਣ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਸ਼ੂਜ਼ ਸਾਈਜ਼ ਐਂਡ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆ, ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, ਜ਼ੀਰੋ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਜ਼ੀਰੋ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੂਜ਼ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੂਜ਼ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਕਿਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੂਜ਼ ਸਾਈਜ਼ ਵਧੂਗਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦਾ ਚੇਂਜ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦਾ ਕੋਈ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ੀਰੋ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਅਤੇ ਸ਼ੂਜ਼ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ। ਓਕੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਅੱਠਵਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਦੇਖੋ, ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮਸ ਹੈਲਪ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਫਾਇੰਡ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਜ਼ ਅ ਫਾਇੰਡ ਨੇਚਰ ਆਫ ਕੋਰਲੇਸ਼ਨ ਬਿਟਵੀਨ ਟੂ ਵੇਰੀਏਬਲਸ। ਓਕੇ,
ठीक है। और तो 10th क्वेश्चन देखो, इफ द वैल्यू ऑफ कोरिलेशन कोएफिशिएंट इज पॉजिटिव, देखो जे ताडा पॉजिटिव कोरिलेशन होवे, ठीक है, तो स्कैटर डायग्राम से किस ट्रेंड विच जाऊगा है, तुम्हें पता है पॉजिटिव कितना सीगा, पॉजिटिव इदा नीचे तो ऊपर जाता सी ज्यादा ना, लेफ्ट कॉर्नर टू राइट, सो ए ऑप्शन इज द राइट है कि फ्रॉम लेफ्ट कॉर्नर टू अपर कॉर्नर, ओके यस, पॉजिटिव पॉजिटिव कोरिलेशन याद रखो, पॉजिटिव कोरिलेशन साडा हमेशा लेफ्ट कॉर्नर तो लोअर लेफ्ट तो अपर लेफ्ट से जाता है, ठीक है। उस तो बाद देखो 11th की है, द कोवेरियंस बिटवीन टू वेरिएबल्स, ठीक है, जी कोवेरियंस आ बिटवीन टू वेरिएबल्स की हो सकता है, तो मैं हूँ ही दस के हटे हैं कि पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, तीन तरह के हो सकते हैं कोरिलेशन अपने, पॉजिटिव नेगेटिव एंड पॉजिटिव नेगेटिव एंड जीरो, सो आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव और जीरो, तीन ही हो सकते हैं कोरिलेशन। तो मैं 12th क्वेश्चन किया, देखो कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन बिटवीन टू वेरिएबल्स, ठीक है, आप फ्रीली मेजर करते हैं, ओके। नेक्स्ट देखो, व्हाट इज द क्विकेस्ट मेथड टू फाइंड द कोरिलेशन बिटवीन टू वेरिएबल्स, ठीक है, ये हैगा कनकरेंट डेविएशन मेथड, ठीक है, कनकरेंट मेथड जो आप जो क्विकेस्ट मेथड है, याद रखो ये वाला क्वेश्चन थानू मे भी आ सकता है क्योंकि ये क्विकेस्ट मेथड है कोरिलेशन फाइंड आउट करने का, सो कनकरेंट जो डेविएशन मेथड है क्विकेस्ट मेथड है। 14th क्वेश्चन देखो, द हाई वैल्यू ऑफ वेरिएबल आर एसोसिएटेड द हाई वैल्यूज ऑफ अदर्स, ठीक है, वैल्यूज लोअर वैल्यूज एसोसिएटेड अनदर वैल्यू सैड टू बी, इट्स दोनों हो सकता है, पॉजिटिवली हो सकता है, डायरेक्टली कोरिलेशन हो सकता है। चलो ये 15th क्वेश्चन देखो, इफ द हाई वैल्यू ऑफ वन टेंस लोड वैल्यू अदर्स, ठीक है, देखो एक जड़ी वैल्यू है ना वो की करता है, हाई वैल्यू ऑफ वन टेन टू लो वैल्यू ऑफ अदर देर आर सेड टू, ठीक है, ये साडा नेगेटिव कोरिलेशन एंड इनवर्स कोरिलेशन कह सकते हैं, एक हाई है दूसरा की है लो है, ठीक है, हमेशा याद रखो जो पॉजिटिव होंगे ना सेम डायरेक्शन में चलता है, ओके, एंड जो नेगेटिव आ एक दूसरे के इनवर्स मतलब एक दूसरे के अपोजिट चलते होंगे, सो साडा आंसर की आना है इज अ राइट, साडा नेगेटिव कोरिलेशन एंड इनवर्स दोनों हो सकते हैं, ओके। उस तो बाद देखो 16th क्वेश्चन क्या, द वैल्यू ऑफ कोरिलेशन कोएफिशिएंट बिटवीन, तुहानू हुणी दस के हटिया कि कोरिलेशन याद रखो हमेशा -1 तो +1 के बिच ही होना है, ओके, -1 तो +1 के बिच कोरिलेशन हुंदा है। उस तो बाद 17th क्वेश्चन, कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट इज डिफाइन एज, साडा अनग्रुप्ड एंड ग्रुप्ड दोनों हो सकते हैं कार्ल पियर्सन का, ओके। उस तो बाद 14th क्वेश्चन, एज ऑफ एप्लीकेंट्स ऑफ लाइफ इंश्योरेंस, देखो लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम जो आप फिल करते हैं ओदे नाल रिलेशन की है साडा एज का, ठीक है, प्रीमियम इंश्योरेंस के नाल कोरिलेशन पॉजिटिव है क्योंकि साडा देखो ना जिदा जिदा साडा एज जो हाई होगा तो जो प्रीमियम भी उस तरह होंगे हाई, है ना, सो इस तरह दोनों प्रीमियम एंड एज में बहुत ही डायरेक्ट रिलेशन है, इसनों पॉजिटिव रिलेशन कह सकते हैं क्योंकि इन रिलेशन बनता है। तो 19th क्वेश्चन देखो, स्केयर ऑफ कोएफिशिएंट आर ना डोनेट करते हैं आप, याद रखो किस वेले डिटरमिनेशन करने वेले आप जो भी फाइंड आउट करते हैं ना उस टाइम इसनों छोटी आर ना डोनेट करते हैं किसनों, कोएफिशिएंट नू, कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन, ठीक है। उस तो बाद देखो सिंपल कोरिलेशन होनी तुम्हें दसा, सिंपल कोरिलेशन हमेशा लीनियर कोरिलेशन होंगे, ठीक है, ये टू वेरीएबल्स होंगे, टू वेरीएबल्स हमेशा लीनियर कोरिलेशन ही बनता है, याद रखो। उस तो बाद देखो 21st की है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट बीइंग +1 है, ठीक है, +1 है तो एक केड़ा साडा बनाऊगा, +1 हमेशा पॉजिटिव होंगे, ओके, इनू आप परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन भी कह सकते हैं, सो +1 पॉजिटिव कोरिलेशन। उस तो बाद एक उसका चेंज इन वेरीएबल्स, ठीक है, बियर्स टू द कॉन्सटेंट रेशियो ऑफ चेंज इन, देखो कॉन्सटेंट आ कॉन्सटेंट रेशियो बिच अमाउंट ऑफ चेंज इन वेरीएबल्स, ठीक है, देर इज कोरिलेशन, इसनों लीनियर कहेंगे जो एक कॉन्सटेंट लाइन के बिच चेंज होंगे, ठीक है, इसनों आप कहते हैं लीनियर कोरिलेशन। सो ऑलमोस्ट फिनिश्ड आ चैप्टर, ठीक है, तुहानू पूरा समझ भी लग गया होना। देखो डैश कोरिलेशन रैफर्स टू द डायरेक्ट चेंज, इन्होंने गलत लिखा है, डायरेक्शन चेंज हमेशा नैगेटिव होंगे, ऑप्शन ही है नहीं, ठीक है, सो जो भी ना डायरेक्शन चेंज होंगे इसनों नैगेटिव कह कहते हैं आप क्योंकि पॉजिटिव हमेशा सेम डायरेक्शन में जाता है, ओके, हाँ। सो 24th देखो क्वेश्चन की है, वैन द स्टडी कोरिलेशन बिटवीन ओनली टू वेरीएबल्स इज कॉल्ड, ओनली टू वेरीएबल्स हो गए उसनों आप सिंपल कहते हैं, याद होना ना जो टू मोर दैन टू हो उसनों पार्सल कहते हैं, पर स्टडी आप दो की करते हैं, जो मोर दैन टू हो एंड स्टडी सारे के करते उसने मल्टीपल कहते हैं, सिंपल वेले सिर्फ ओनली टू वेरीएबल्स होंगे, ओके, उसनों आप सिंपल वेरीएबल्स सिंपल कोरिलेशन कहते हैं, ओके। उस तो बाद देखो 25th की है, डिग्री ऑफ परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन, परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन इज अ +1, परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन इज अ -1,
एंड जीरो का की होता जीरो ही होता है ओके देखो 26th की रेंज ऑफ सिंपल कोरिलेशन कोएफिशिएंट ठीक है रेंज ऑफ सिंपल कोएफिशिएंट कोरिलेशन माइनस भी हो सकता है प्लस भी हो सकता है ठीक है ਤਾਨੂੰ ਇਹ ਉਦਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਤਾ ਦੇਖੋ ਮਾਈਨਸ 1 ਤੋਂ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪਲੱਸ 1 ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹਨਾ ਉਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਓਕੇ ਉਹ ਤੋਂ ਦੇਖੋ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਬਿਟਵੀਨ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆਫ ਅ ਕਾਰ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆਫ ਕਾਰ ਐਂਡ ਇੱਕ ਪੈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆ ਕੋਈ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆਫ ਕਾਰ ਐਂਡ ਪੈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸਨੂੰ ਜ਼ੀਰੋ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਕਵਾਂਗੇ ਪੈਨ ਦਾ ਕਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ 28 ਦੇਖੋ 1 ਵੇਰੀਏਬਲ x ਇਨਕਰੀਜ਼ ਦਾ ਵੈਲਿਊ ਦੇਖੋ ਵੈਲਿਊ ਆਫ x ਦੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਐਂਡ ਜਿਹੜੀ ਅਦਰ ਵੈਲਿਊ ਆ y ਉਹਦੀ ਕੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆ ਇਨਵਰਸ ਅਪੋਜ਼ਿਟ ਆ ਇੱਕ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੂਸਰਾ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹੋਣਾ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੇਮ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਆ ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆ ਅਪੋਜ਼ਿਟ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਓਕੇ 29 ਦੇਖੋ ਗ੍ਰਾਫੀਕਲ ਮੈਥਡ ਟੂ ਮਈਅਰ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਨੂੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੈਥਡ ਆ ਇੱਕ ਮੈਥਮੈਟਿਕਲੀ ਇੱਕ ਨੋਨ ਮੈਥਮੈਟਿਕਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਨੋਨ ਮੈਥਮੈਟਿਕਲੀ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸੋ ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਗ੍ਰਾਫੀਕਲ ਮੈਥਡ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੈ ਗ੍ਰਾਫੀਕਲ ਮੈਥਡ ਥਰੂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕਰਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਹੈਗਾ ਗ੍ਰਾਫੀਕਲ ਮੈਥਡ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਮੈਥਮੈਟਿਕਲ ਮੈਥਡ ਟੂ ਮਈਅਰ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਮੈਥਮੈਟਿਕਲ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਨੋਨ ਮੈਥਮੈਟਿਕਲ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਕਾਟਰ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਸੀਗਾ ਮੈਥਮੈਟਿਕਲ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਆ ਕਾਰਲ ਪੀਅਰਸਨ ਦਾ ਮੈਥਡ ਆ ਐਂਡ ਰੈਂਕ ਕੋਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆਫ ਸਪੀਅਰਮੈਨ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਚੈਪਟਰ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਓਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਛ ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਸੋ ਆਈ ਹੋਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਸਾਰੇ ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਦੇਖੋ ਦ ਟਰਮ ਮਾਈਕਰੋ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਦ ਟਰਮ ਮਾਈਕਰੋ ਟੇਕਨ ਫਰੋਮ ਵਿਚ ਲੈਂਗੁਏਜ ਕਿਸ ਲੈਂਗੁਏਜ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਗ੍ਰੀਕ ਲੈਂਗੁਏਜ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਈਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਐਮ ਏ ਸੀ ਆਰ ਓ ਆ ਮਾਈਕਰੋ ਗ੍ਰੀਕ ਲੈਂਗੁਏਜ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਮਾਈਕਰੋਸ ਤੋਂ ਆ ਦੇਖੋ ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਸ਼ਚਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਈਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਵਰਡ ਹੈ ਗ੍ਰੀਕ ਦੇ ਕਿਸ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਕਿਸ ਵਰਡ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਮਾਈਕਰੋਸ ਐਮ ਏ ਆਰ ਓ ਐਮ ਏ ਕੇ ਆਰ ਓ ਐਸ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਈਕਰੋਸ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਮਾਈਕਰੋ ਓਕੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਵਟ ਇਜ਼ ਮੀਨ ਬਾਈ ਮਾਈਕਰੋਸ ਇਨ ਗ੍ਰੀਕ ਲੈਂਗੁਏਜ ਗ੍ਰੀਕ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਮਾਈਕਰੋਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਲਾਰਜ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਪੂਰੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਪੂਰੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਕਨੋਮੀ ਦੀ ਸਾਡੀ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਸਾਡੀ ਕੰਟਰੀ ਦੀ ਇਕਨੋਮੀ ਦੀ ਆਪਾਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਵਿੱਚ ਓਕੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਕਲਾਸ ਨੈਕਸਟ ਦੇਖੋ ਫੋਰਥ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਦ ਫਰਸਟ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਟੂ ਡਿਵਾਈਡਡ ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਇਨਟੂ ਟੂ ਪਾਰਟਸ ਕਿਸ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਨੇ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਨੂੰ ਟੂ ਪਾਰਟ ਵਿੱਚ ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਟੂ ਪਾਰਟਸ ਵਿੱਚ ਬਸ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਰਿਗਨਾਰਡ ਫ੍ਰਿੰਚ ਫ੍ਰਿਚਸ ਨੇ ਰਿਗਨਾਰਡ ਫ੍ਰਿਚਸ ਨੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹ ਕੁਐਸਚਨ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ ਕਿ ਗ੍ਰੇਟ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਇਨ ਦ ਵਰਲਡ ਕਦੋਂ ਆਇਆ ਸੀ 1929 ਵਿੱਚ ਓਕੇ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਇਜ਼ ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇਨਕਮ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਆ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਡਿਮਾਂਡ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮਾਈਕਰੋ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਆ ਨਾ ਸਾਡੀ ਇਹ ਪੂਰੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਓਕੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਚੈਪਟਰ ਆ ਹਾਂ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜਿਹੜਾ ਬੁੱਕਸ ਕਿਹੜੀ ਲਿਖੀ ਸੀ ਜਨਰਲ ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਇੰਟਰਸਟ ਐਂਡ ਮਨੀ ਸੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਰਲ ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਇੰਟਰਸਟ ਐਂਡ ਮਨੀ ਕਿਹਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਜੋਨ ਮੈਨਾਰਡ ਕੇਨਜ਼ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੋਨ ਮੈਨਾਰਡ ਕੇਨਜ਼ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਕਦੋਂ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਦ ਰੱਖੋ 1936 ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਬੁੱਕ ਓਕੇ ਕਦੋਂ 1936 ਵਿੱਚ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜੀ ਗ੍ਰੇਟ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਆਈ ਸੀ 1992 ਵਿੱਚ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 1930 ਵਿੱਚ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੀ ਸੀ ਇਹਨੇ ਨਾ ਇੱਕੋ ਥੋਟ ਲਿਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਾ ਇਕਨੋਮੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਆ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਨਾ ਕੀ ਕਰੇ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਵੀ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਦੋਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੂਗੀ ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਗਰੋਥ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਇਕਨੋਮੀ ਸੀਗੇ ਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸੀਕਲ ਇਕਨੋਮੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਮੰਨਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਡਿਮਾਂਡ ਐਂਡ ਸਪਲਾਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੇ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਨਾ ਇਕਨੋਮੀ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਬਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਜੋਨ ਮੈਨਾਰਡ ਕੇਨਜ਼ ਸੀਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਕਨੋਮੀ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫੁੱਲ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅੰਡਰ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਆ ਠੀਕ ਹੈ 1936 ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁੱਕ ਲਿਖੀ ਜਨਰਲ ਥਿਊਰੀ ਆਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਠੀਕ ਇੰਟਰਸਟ ਐਂਡ ਮਨੀ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਕਲੀਅਰ ਨੈਕਸਟ ਦੇਖੋ
which of the following is not included in microeconomics vich na vich kehda include nahi hai investment theory apa padde hain ide vich theory of employment bhi padde hain theek hai market demand nahi padde hain ide vich theek hai market demand nahi study kar rahe hain apa puri economy de study kar dende okay utto baad 9th question dekho microeconomics study economic activity which level kis level te apa karde hain world economy di yaad rakho microeconomy jehdi aa assi world level te study karde hain okay हाँ नेक्स्ट देखो 10th क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग ईयर्स केन्स इंट्रोड्यूस आइडिया अबाउट माइक्रो इकोनॉमिक्स किस ईयर में दिता से हमने तुम्हें दस 1936 में दिता से उन्होंने ओके सो इन कि इंपोर्टेंस आ एक माइक्रो इकोनॉमिक्स की इन इंपोर्टेंस देखो सारा हेल्पफुल इन अंडरस्टैंडिंग ऑफ वर्किंग इकोनॉमिक हेल्पफुल इन पॉलिसी फॉर्मेशन स्टडी ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स सारे कुछ ऑल ओवर सो नेक्स्ट देखो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस कर लेते हैं छोड़ो बाकी ठीक है देखो इन माइक्रो इकोनॉमिक्स हु हैज इंपोर्टेंट रोल ठीक है माइक्रो इकोनॉमिक्स विच किस दा इंपोर्टेंट रोल आ किना कीन्स ने कहा सी गवर्नमेंट दा याद रखियो माइक्रो इकोनॉमिक्स दे विच गवर्नमेंट दा रोल नु बताया सी साडे जेडे मिनार्ड कीन्स ने सीगे ओके उदो बाद देखो अगला क्वेश्चन हैगा कीन्स द्वारा केड़ा बुक लिखा गया द जनरल थ्योरी ऑफ इंप्लॉयमेंट इंटरस्ट एंड मनी कदों 1936 याद रखो थानू बुक भी पूछा जा सकता है किड़ा बुक लिखा सी एंड कदों लिखा सी भी पूछा जा सकता है स्टडी ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स इनकलूड्स माइक्रो इकोनॉमिक्स विच केड़े केड़े स्टडी अपना इंक्लूड है थ्योरी ऑफ इंप्लॉयमेंट थ्योरी ऑफ नैशनल इनकम थ्योरी ऑफ मनी ऑल ऑफ दिस ओके सो ऑल ऑफ दिस इज राइट आंसर माइक्रो इकोनॉमिक स्टडी ऑफ इंडिविजुअल बिहेवियर की वर्ल्ड इकोनॉमी की प्रोड्यूसर वर्ल्ड इकोनॉमी याद रखो माइक्रो इकोनॉमिक्स सारी इकोनॉमी से स्टडी करते हैं अपना 17 question the problem of unemployment is related to branch of microeconomics theek hai so dekho problem of unemployment is related to branch kis economy microeconomics vich hi chote vich ta apa unemployment di gall hi nahi kiti si oh kehnde si hamesha employment renda full employment renda hai okay so microeconomics di branch aa utto baad dekho 18 question main tools of microeconomics ki hai aggregate demand aggregate supply aggregate saving all of this is the right answer उतो बाद बाकी सारे ईजीएस क्वेश्चन आ ठीक है एक याद रखो अगला 21st किया देखो केन्स स्कूल ऑफ थॉट एडवोकेट्स किस केन्स ने जो थॉट दिता ना ये उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट रोल इन द फंक्शनिंग ऑफ इकोनॉमी ठीक है गवर्नमेंट के रोल में बताया कि ना गवर्नमेंट आवे इकोनॉमी इनवैसट करे ताइयो इकोनॉमी साड़ी ग्रोथ कर पाओगी नहीं तो नहीं कर पाओगी ठीक है तो याद रखियो जी की अपने कीन्जियन की थॉट है ना गवर्नमेंट के रोल में बताया गया है ठीक है नैक्सट देखो इस चैप्टर बहुत इंपोर्टेंट है सू गुड्स पता है की होंगे गुड्स एनीथिंग कुछ भी हो सकता है जो कि जिसनों आप मनी कंजर्व कर सकते हैं एंड उन्हें किसी भी परसन की सैटिस्फैक्शन वॉन्ट में सैटिस्फैक्शन करे ठीक है वॉन्ट सैटिस्फैक्शन करे ह्यूमन की किसी भी वॉन्ट में उसमें आप गुड्स कहने फाइनल गुड्स याद रखो फाइनल गुड्स वो गुड्स होंगे जिसनों डायरैक्ट कंज्यूम कर लिया जाता है अगे और कोई चेंजस नहीं किया जाता ना ही अगर उन्हें बेचा जाता ना ही कुछ किया जाता है ठीक है इसको फाइनल गुड्स कहा जाता है ओके फाइनल गुड्स की होंगे ये अगर कोई चेंजस नहीं कर सकते आप फाइनल गुड्स में इसमें डायरैक्टली कंज्यूम कर लिया जाता है कंज्यूमर द्वारा इस करके इसमें डायरैक्ट कंज्यूम डायरैक्ट प्रोडक्ट डायरैक्ट गुड्स भी कह सकते हैं इसको फाइनल गुड्स भी कह सकते हैं इसको कंज्यूमर गुड्स भी कह सकते हैं उसके बाद देखो टाइप्स ऑफ गुड्स कड़े कड़े कंजम्पशन गुड्स है कैपिटल गुड्स है इन्वेस्टमेंट इन स्टॉक है ठीक है कंजम्पशन गुड्स वो गुड्स होंगे जो कि डायरेक्टली कंज्यूम कर ले जाते हैं इस तो अगे किसी फरदर इन्वेस्ट मतलब इस तो पैसा नहीं कमाते हैं